और अब आपको बता दें कि माजी के वर्सटाइल एक्टर कादिर खान की कनाडा में तबीयत बिगड़ गई। सांस लेने में दुश्वारी के बायस उन्हें वेंटिलेटर पर मुंतकिल किया गया। मार कर दिया जी, करता तेरे हाथ चूम लूं, सर चूम लूं, आंखें चूम लूं, तेरे गाल चूम लूं, तेरे हाथ अरे क्या घाटे लगाया क्या? कादिर खान बॉलीवुड के वो अदाकार जिन्होंने कई फिल्मों के डायलॉग्स लिखे, जबकि पहले विलन और फिर कॉमेडी अदाकारी करके अपनी सलाहियतों का एतराफ कराया। कई अरसे से कादिर खान फिल्मी दुनिया से दूर हैं और कनाडा में अपने बेटे के साथ रिहाइश पजीर हैं। लेकिन भारतीय मीडिया के मुताबिक हालिया दिनों में कादिर खान की तबीयत बिगड़ गई है। उन्होंने बातचीत बंद कर दी है। नमूनिया की अलामात भी जाहिर होना शुरू हो गई है और सांस लेने में इस कदर दुश्वारी हो रही है कि उन्हें वेंटिलेटर पर मुंतकिल कर दिया गया है। 81 बरस के वर्सटाइल अदाकार की इस बीमारी के बारे में उनकी फिल्मों में काम करने वाले अमिताभ बच्चन ने भी अपनी तशवीश का इजहार करते हुए सेहतयाबी की दुआ की है। अपन का एक चेला है, तो उसके बाद चला जा, वो उस छोकरे को देख लेगा। अभी क्या नवा लफड़ा है? कौन है वो? उसका नाम है फैयाज। कादिर खान ने 43 बरस की फिल्मी कैरियर में 300 से ज्यादा फिल्मों में अदाकारी दिखाई और 250 फिल्मों के डायलॉग्स भी लिखे।